पहले तो आप सबको 26 जुलाई विजय दिवस की बहुत बड़ी शुभकामना। तो ये आपके सामने प्लांट कैक्टस है जिस पे लेबेरी फ्रूट उगाया जाता है। अभी कच्चा है, आपको थोड़ा सा ये दिखा देते हैं कि यह फल कैसा होता है। तो साथ साथ हम लोग चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।